ये लड़की अपनी सास के पास आकर कहती है, माँ जी मेरी छुट्टी पूरी हो गई है, इसलिए कल से मुझे ऑफिस जाना पड़ेगा। तब उसकी सास कहती है, तुम्हें आए हुए ही 7 दिन हुए हैं और तुम अभी से ऑफिस चली जाओगी तो घर का काम कैसे सीखोगी, इसलिए तुम और छुट्टी ले लो। तब लड़की कहती है, अब मैं और छुट्टी नहीं ले सकती हो क्योंकि मेरे बिना वहाँ पर सारा काम रुका हुआ है, इसलिए अब मुझे जाना पड़ेगा। तब उसकी सास अपनी बड़ी बहू से कहती है, मैंने तुझसे जो कामों की लिस्ट बनवाई थी तू इसे भेज दे। फिर उसकी बड़ी बहू उन कामों की लिस्ट उसे भेज देती है। फिर छोटी बहू उन कामों की लिस्ट को देखकर कहती है, मम्मी जी ये तो बहुत काम है, मैं अकेली इन्हें कैसे कर पाऊंगी, मुझे तो ऑफिस भी जाना होता है। तब उसकी सास कहती है, मुझे कुछ नहीं पता, तुम्हें ये काम तो करने ही होंगे, इसके लिए चाहे तू अपनी जॉब छोड़ दे। अब आगे जो हुआ उसे देखने से पहले प्रभु श्री राम का नाम लेकर इस शॉर्ट को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय श्री राम जरूर से लिख देना। फिर उसकी छोटी बहू कहती है, मम्मी जी मैं अपनी जॉब नहीं छोड़ूंगी और ना ही यह काम करूंगी, आपसे जो हो वो कर लेना।